बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। SSER इलेक्ट्रॉनिक्स चैनल में खुशामदीद जी। ये है जी एक LED बल्ब। आज हम आपको LED बल्ब को बिना किसी खर्चे के घर पर रिपेयर करना सिखाएंगे जी। तो आपको दिखाते हैं जी कि इसको कैसे रिपेयर करना है। पहले इसको खोलते हैं जी। तो ज़रा हार्ड है जी, इसको खोलते हैं। जी हमने खोल लिया जी इसको। इसको खोलें जी। खोलने के बाद इसको होल्डर में फिट करें। होल्डर में फिट कर लिया जी हमने। इसको AC 220 वोल्ट की सप्लाई दें और बल्ब का गौर से मुआयना करें जी कौन सी LED आपको ब्लैक हुई हुई लगती है, जो जली हुई आपको लग रही है जी। ये LED जो लग रही है हमको ब्लैक, ये जली हुई लगती है जी। तो एक चिमटी की मदद से उस LED को जी चेक कर लें कि बल्ब ऑन होता है कि नहीं होता। ये देखें बल्ब ऑन हो गया जी हमारा। तो यही LED जली हुई है जी। आप बार बार हर LED को चेक करते रहें, जो जली हुई हो उसको बाईपास भी कर देते हैं जी। लेकिन बाईपास जब करते हैं तो बल्ब जल्दी जल जाता है, क्योंकि बाकी LED पर लोड जो है वो ज़्यादा हो जाता है। तो हम क्या करेंगे जी, ये एक डिस्टेंस है जी, हम इस LED को की जगह पे ये लगाएंगे जी, जिसकी वजह से हमारा बल्ब जल्दी नहीं चलेगा जी, देर पर चलता रहेगा। तो अभी आपको लगा के दिखाते हैं जी। इसमें लगाने से पहले जी यहाँ से आप इन लाइन को छील लें और छील के वहाँ पे सोल्ड कर दें। आप इन पॉइंट्स को छील लें जी। ये देखें इस तरह से किसी नुकता चीज़ की वजह से छील लें। फिर से भी छील लें। किसी नुकता चीज़ से आप अगर इसको रख लेंगे तो ये ऊपर से इसकी जो कलर किया हुआ जो उतर जाएगा, और नीचे से कॉपर निकल आएगा जिस पे हम सोल्ड कर सकते हैं। उसके बाद इस पे सोल्ड करें। जिसको हमने सोल्ड कर लिया जी। इसके बाद डिस्टेंस को लें जी। ये डिस्टेंस है जी 47 ohms। इसके लिए उसको थोड़ा सा काट दें जी, तकरीबन हाफ हमने काट दिया जी। इसके बाद इस डिस्टेंस को जी सोल्ड कर लें। इसके बाद ये आप
ऐसे बल्ब जो है आपने एलईडी जली हुई है आपकी, जहाँ से आपने सोल्ड किया था वहाँ पे इस रेजिस्टेंस को सोल्ड कर दें जी। रेजिस्टेंस को हमने सोल्ड कर लिया जी। इस तरीके से थोड़ा सा आप ऊपर रख लें ताकि जिससे जो हीट ना हो। तो अब इसको चेक करते हैं जी। ये देखें जी, ये हमने इसको चला दिया है जी। डिस्टेंस को चेक करेंगे कि हीट तो नहीं हो रही। डिस्टेंस हमारी ठीक है जी, हीट नहीं हो रही, बिल्कुल मामूली सी हीट है। तो हमारा ये एलईडी बल्ब जी बिना किसी खर्चे के आप घर पर ही ठीक कर सकते हैं जी। इसकी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। तो अब इसको वैसे फिट कर देते हैं जी जैसे हमने ये उतारा था। ये फिट हो गया जी और एलईडी बल्ब हो गया जी ओके। अब इसको चला के देखते हैं जी। ये देखें जी, हमारा एलईडी बल्ब बिल्कुल हो चुका है जी। तो ऐसे आप अपने घर पर बिना किसी खर्चे के अपने एलईडी बल्ब को ठीक कर सकते हैं। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट्स और शेयर करें। और अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ जी।